स्टडी एकेडमी के जितने सारे व्यूअर्स हैं उन सबको स्वागत है इस नई वीडियो में जो हम आप लोगों के लिए लेके आए एसएससी सीएचएसएल 2018 के टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट के अकॉर्डिंग। तो जो भी लेटेस्ट जो भी कॉल है और जो भी इंफॉर्मेशन है उसके लिए हम आप लोगों के लिए ये वीडियो लेके आए हैं। तो सबसे पहली बात तो बहुत होते हैं जो मतलब इस वीडियो को देख भी लेते हैं और सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो उन सबसे रिक्वेस्ट है सबसे पहली बात तो ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल का जितना प्रचार कर सको उतना आप प्रचार करो और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो, क्योंकि आप जैसे के लोगों के बीच में से ही हम जैसे लोगों को मोटिवेशनल मिलता है कि आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन और बिल्कुल सटीक खबर आप लोगों तक दी जाए। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करो। और मैं इस रिज़ल्ट के अकॉर्डिंग मैंने अभी आप लोगों को एक कट ऑफ की वीडियो भी बनाई है। जिन्होंने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है वो अपने इस चैनल पे जाके देख सकते हैं। अब मैं आप लोगों को रिकॉर्डिंग प्ले करने जा रहा हूँ। हेलो हेलो हेलो। हाँ जी, गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून सर। जैसा कि आप जानते हैं कि मतलब सीरियल और सीएसएल को सर पोस्टपोन कर दिया गया है, तो सर हम कब तक मान सकते हैं कि कब ये हो सकते हैं? नहीं, कुछ भी मत मानो। अभी देखो कोरोना ठंडा पड़ेगा तब डेट आ जाएगी। नहीं, जैसे कि अभी जो ग्राफ है वो काफी ज्यादा गिरता जा रहा है, तो क्या नहीं अभी कुछ जुलाई में हम ये मान सकते हैं? कुछ नहीं कह सकते। ओके, अच्छा सर, जैसे रिजल्ट की बात सही है कि सर वहाँ पे काम ठीक से हो नहीं रहा है, तो क्या रिजल्ट भी डिले होगा? जैसे सीएसएल का सर सारी चीजें डिले होगी कोरोना के चलते। अच्छा, जैसे सर सीएसएल का जैसे अभी यहाँ पे डीवी होना बाकी है, तो जून में तो मुझे उम्मीद कम लगती है, तो क्या जुलाई में हमें मान सकते हैं कि डीवी हो सकता है? डीवी के लिए कहाँ बुला रही है, अभी एग्जाम नहीं हो रहे हैं। अच्छा, रिजल्ट ही नहीं आ रहा है तो डीवी में कौन इकट्ठा करेगा बच्चों को? किसकी जिम्मेदारी रहेगी कोई बीमार हो? जी बिल्कुल बात सही है। ऑफिस में भी अच्छे से काम नहीं हो पा रहा है, तो ठीक है। तो सर यानी कि जुलाई में भी हम उम्मीद ना माने कि चीजें नॉर्मल हो पाएंगी। देखो अभी कुछ नहीं पता। ओके ठीक, थैंक यू सर। हेलो दोस्तों, मैंने आप लोगों को ये वीडियो प्ले की है, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग इस चैनल को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें।